ਆਪੋ ਗੁਰੂ ਕੇਰੀ ਬਾਣੀਆਂ ਸਿਰ ਬਾਣੀ ਪਰਮ ਸਤਿਕਾਰਯੋਗ ਜੁਗੋ ਜੁਗ ਅਟਲ ਧੰਨ ਧੰਨ ਸਾਹਿਬ ਸ੍ਰੀ ਗੁਰੂ ਗ੍ਰੰਥ ਸਾਹਿਬ ਮਹਾਰਾਜ ਜੀ ਦੀ ਪਾਵਨ ਪਵਿੱਤਰ ਹਜ਼ੂਰੀ ਚ ਬੈਠੀ ਗੁਰੂ ਰੂਪ ਗੁਰੂ ਸਵਾਰੀ ਸਤਸੰਗ ਜੀਓ ਆਪਣੇ ਸਮੇਂ ਤੇ ਸਵਾਸਾਂ ਨੂੰ ਸਦਲਿਆ ਕਰਨ ਵਾਸਤੇ ਮਾਈ ਭਾਈ ਸਾਰੇ ਹੀ ਪ੍ਰੇਮੀ ਜਨ ਦੂਰੋਂ ਨੇੜਿਓ ਆਪੋ ਆਪਣੇ ਦੁਨਿਆਵੀ ਧੰਦੇ ਧੰਧਾਰਾਂ ਤੋਂ ਛੁਟਕਾਰਾ ਪਾ ਕਰਕੇ ਜੁਗੋ ਜੁਗ ਅਟਲ ਧੰਨ ਧੰਨ ਸਾਹਿਬ ਸ੍ਰੀ ਗੁਰੂ ਗ੍ਰੰਥ ਸਾਹਿਬ ਮਹਾਰਾਜ ਜੀ ਦੀ ਪਾਵਨ ਪਵਿੱਤਰ ਹਜ਼ੂਰੀ ਵਿੱਚ ਪੁੱਜ ਕੇ ਆਪਣੀ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਦੀਆਂ ਆਪਣੇ ਜੀਵਨ ਦੀਆਂ ਅਮੋਲਕ ਘੜੀਆਂ ਨੂੰ ਧੰਨ ਧੰਨ ਸਾਹਿਬ ਸ੍ਰੀ ਗੁਰੂ ਗ੍ਰੰਥ ਸਾਹਿਬ ਮਹਾਰਾਜ ਜੀ ਦੇ ਪਾਵਨ ਪਵਿੱਤਰ ਚਰਨਾਂ ਕਮਲ ਵਿੱਚ ਲਗਾ ਕੇ ਸਦਲਿਆ ਕਰਤੀ ਖੇਚਲਾ ਜਾਨੀ ਕਿਰਪਾਲਤਾ ਕਰ ਆਇਓ ਤਾਂ ਤੇ ਆਓ ਥੋੜ੍ਹਾ ਜਿਹਾ ਸਮਾਂ ਸਤਿਗੁਰੂ ਪਾਤਸ਼ਾਹ ਜੀ ਦੇ ਚਰਨਾਂ ਵਿੱਚ ਲਾਈਏ। ਗੁਰੂ ਪਿਆਰਿਓ ਆਪਾਂ ਨਵੇਂ ਸਾਲ ਦੀ ਉਡੀਕ ਵਿੱਚ ਬੈਠੇ ਹਾਂ ਸਾਰੇ ਹੀ, ਪਰ ਵੇਖਣ ਵਾਲੀ ਗੱਲ ਹੈ ਕਿ ਆਪਾਂ ਪਿਛਲੇ ਸਾਲ ਵਿੱਚ ਕੀ ਕੀਤਾ, ਕਿੰਨਾ ਕੁ ਸਮਾਂ ਅਸੀਂ ਨਿਤਨਮ ਕੀਤਾ, ਕਿੰਨਾ ਸਮਾਂ ਗੁਰੂ ਘਰ ਲਾਇਆ, ਕਿੰਨਾ ਸਮਾਂ ਅਸੀਂ ਨਿਤ ਬਾਣੀ ਪੜ੍ਹੀ, ਕਿੰਨਾ ਸਮਾਂ ਅਸੀਂ ਸਿਮਰਨ ਕੀਤਾ। ਸਾਡੀ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਦਾ ਉਹੀ ਸਮਾਂ ਦੇਖੇ ਵਿੱਚ ਆਉਣਾ ਜਿਹੜਾ ਗੁਰੂ ਚਰਨਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਗੁਜ਼ਰਦਾ, ਨਵੇਂ ਸਾਲ ਦੀ ਇੰਤਜ਼ਾਰ ਕਰ ਰਹੇ ਹਾਂ ਜੇ ਪਿਛਲੇ ਸਾਲ ਵਿੱਚ ਅਸੀਂ ਕੁਛ ਨਹੀਂ ਕੀਤਾ ਤਾਂ ਸਾਨੂੰ ਆਉਣ ਵਾਲੇ ਸਾਲ ਦੇ ਵਿੱਚ ਵੱਧ ਤੋਂ ਵੱਧ ਨਿਤਨਮ ਕਰਨਾ ਚਾਹੀਦਾ, ਬਾਣੀ ਪੜ੍ਹਨੀ ਚਾਹੀਦੀ। ਗੁਰੂ ਘਰ ਵਿੱਚ ਆਉਣ ਵਾਲੇ ਇਹੀ ਵਧਾਈਆਂ ਨੇ, ਇਹੀ ਨਵੇਂ ਸਾਲ ਦੀਆਂ ਵਧਾਈਆਂ ਨੇ, ਰੋਜ਼ ਪੜ੍ਹਦੇ ਨੇ ਲੱਖ ਖੁਸ਼ੀਆਂ ਪਾਤਸ਼ਾਹੀਆਂ। ਜੇ ਸਤਿਗੁਰ ਨਦਰ ਕਰੇ ਗੁਰੂ ਘਰੋਂ ਸਭ ਕੁਝ ਮਿਲ ਜਾਏਗਾ, ਘਰ ਤਾਂ ਤੇਰੇ ਸਭ ਕੁਝ ਹੈ, ਜਿਸ ਦੇਹ ਸੋ ਪਾਵੇ ਮਿਲ ਸਭ ਕੁਝ ਆਏਗਾ। ਪਰ ਜੇ ਸਤਿਗੁਰੂ ਪਾਤਸ਼ਾਹ ਦੇ ਚਰਨਾਂ ਨਾਲ ਜੁੜ ਜਾਵਾਂਗੇ, ਮਾਫ਼ ਕਰਨ ਪਰ ਖੁਸ਼ੀਆਂ ਵੀ ਮਿਲਣਗੀਆਂ, ਫਿਰ ਸੁੱਖ ਵੀ ਮਿਲਣਗੇ, ਇਸ ਲੋਕ ਦੇ ਸੁੱਖ ਵੀ, ਪਰਲੋਕ ਦੇ ਸੁੱਖ ਵੀ, ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਦੇ ਨਾਮ ਵਿੱਚ ਦੀਨ ਵੀ ਹੈ, ਦੁਨੀਆ ਵੀ ਹੈ। ਕਦੇ ਤਾਂ ਦੱਸਣਾ ਕਿਉਂ ਹਜ਼ੂਰ ਪਰਮਾਤਮਾ ਨੇ ਜੋ ਸੁੱਖੋ ਚਾਹੇ ਸਦਾ, ਸ਼ਰਨ ਨਾਮ ਕੀ ਲੇ ਕਹੋ ਨਾਨਕ ਸੁਣ ਰੇ ਮਨਾ ਦੁਰਲਭ ਮਾਨਵ ਦੇ। ਗੁਰੂ ਘਰ ਆਉਣ ਵਾਲੇ ਹਰ ਸ਼ਰਧਾਲੂ ਸਤ ਸੰਗੀ ਪੁਰਸ਼ ਵਾਸਤੇ ਤਿੰਨਾਂ ਗੁਣਾਂ ਤਿੰਨਾਂ ਗੱਲਾਂ ਦਾ ਧਾਰਨੀ ਹੋਣਾ ਬਹੁਤ ਜ਼ਰੂਰੀ ਹੈ। ਪਹਿਲੇ ਨੰਬਰ 'ਤੇ ਮਨ ਦੀ ਸ਼ਰਧਾ, ਗੁਰਬਾਣੀ ਦੇ ਵਿੱਚ ਸ਼ਰਧਾ, ਭਾਵਨਾ, ਪ੍ਰੇਮ ਭਾਵ, ਗੁਰੂ ਕੀ ਸੰਗਤ ਮਨਸਾ ਪ੍ਰੀਤ ਪ੍ਰੀਤੀ, ਇਹੋ ਜਿਹੇ ਸ਼ਬਦ ਆਉਂਦੇ ਹਨ। ਗੁਰੂ ਕੀ ਸੰਗਤ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਦੇ ਅੱਖਰਾਂ ਦਾ ਹੀ ਫਰਕ ਹੈ, ਗੁਰੂ ਕੀ ਸੰਗਤ ਪਰ ਅੰਤਰੀ ਭਾਵ ਜਿਹਦੇ ਸਾਰਿਆਂ ਦੇ ਇੱਕੋ ਹੀ ਨਿਕਲਦੇ ਨੇ। ਤਦੇ ਤਦ ਹਜ਼ੂਰ ਪਰਮਾਤਮਾ ਜਾ ਕੇ ਮਨ ਗੁਰ ਕੀ ਪ੍ਰਤੀਤ ਦਿਸ ਜਨ ਪਾਵੈ ਹਰ ਪ੍ਰਵਜੀਤ। ਨਵੇਂ ਸਾਲ ਦੱਸਣ ਇੰਨੀ ਕੁ ਗੱਲ ਹੈ ਜੀ ਉਹ ਕਿ ਗੁਰੂ ਗ੍ਰੰਥ ਸਾਹਿਬ ਤੋਂ ਬਗੈਰ ਸਾਡਾ ਹੋਰ ਕੋਈ ਦੇਹਧਾਰੀ ਗੁਰੂ ਨਹੀਂ ਹੈਗਾ। ਮੈਂ ਸਮਝਦਾ ਕਿ ਤੁਹਾਡਾ ਗੁਰੂ ਘਰ ਵਿੱਚ ਆਇਆ ਵੀ ਸਫਲਾ ਤੇ ਤੁਹਾਡਾ ਨਵਾਂ ਸਾਲ ਮਨਾਇਆ ਵੀ ਸਫਲਾ, ਹਜ਼ੂਰ ਬਖਸ਼ਿਸ਼ ਕਰਦੇ ਨੇ। ਪਹਿਲੇ ਨੰਬਰ ਤੇ ਸ਼ਰਧਾ, ਗੁਰ ਕੀ ਪੱਤੀ ਸਿੱਧੀ ਜਿੱਤਦੇ ਹੈ ਮਨ ਵਿੱਚ ਪਾਈ। ਲੋੜ ਨਹੀਂ ਹੈ, ਕਹਿ ਦੇ ਵਾਹਿਗੁਰੂ। ਅੱਜ ਕੱਲ੍ਹ ਕਹਿੰਦੇ ਨੇ ਬਾਣੀ ਪੜ੍ਹਨ ਦੀ ਲੋੜ ਨਹੀਂ ਹੈ,
पर गुरदेव प्रमोद ने आयो पढ़न सुन को बाणी है जन्म सानू मिले बाणी पढ़न वास्ते बाणी सुन वास्ते हजूर प्रमोद ने जिन पै बाणी अदब ना धारा कलगी धर पातशाह प्रमोद जिहड़ा सिख नवे साल की दास है वधाई तुहानू दे रहा है कि सिख का सिर तो लह सकता पर सिख का सिर गुरु ग्रंथ साहिब तो बगैर कितने होर नहीं झुक सकता खालसा जी ये नवे साल की वधाई जिन पै बाणी अद बना धारा सो सिख जानो नहीं हमारा गुरु साहब कहते ने जिहड़ा सिख बाणी का सत्कार नहीं करता जिहड़ा बाणी का सत्कार नहीं करता आदर नहीं करता ओ सिख मेरा सिख ही नहीं। और ये दसो जिहड़े कहते ने बाणी पढ़न की लोड़ ही नहीं ओ बाणी का किन्ना कु सत्कार करते ने। खालसा जी इतिहास दसदा जिस दिन श्री हरिमंदर साहब गुरु ग्रंथ साहिब दे प्रकाश हो गए सन पंजवें पातशाह गुरु अर्जन देव महाराज हरिमंदर साहब दे विच खालसा जी गुरता गुरगद्दी ला के नहीं सन बैठे इन्ना सत्कार गुरु अर्जन देव महाराज बाणी का करते सन। गुरुद्वारा कोठा साहब जिते रात के समय गुरु ग्रंथ साहिब दे सुखासन करन तो बाद गुरु साहिब दे सरूप लिजाए जाते हैं गुरु ग्रंथ महाराज पलंगा साहब के उत्ते गुरु की संगत गुरु साहब के सुखासन किए जाते सन पंजवें पातशाह पुंजे जमीन तक गुरु की संगत चादर वगैरह विछा के ना गुरु ग्रंथ साहिब पलंगा साहब से मां करना हजूर पंजवें पातशाह गुरु अर्जन देव महाराज बाणी का किन्ना सत्कार करते सन। सिंह अज साडा जीवन किधर तुरिया जा रहा है पातशाह आवाजा मारते ने आवो कई बार पुत को किसी काम चादर देख के प्यो आवाजा मारता पुत गल सुन जा मां आवाज मारती धी गल सुन जा बेटा गल सुन जा भरा भरा आवाज मारता है इतने गुरु साहब सिख नवाजा मारते हैं आवो सिख सतगुरु के आवो सिख सतगुरु के प्यारे गावो सच्ची बाणी बाणी तो गावो गुरु केरी बाणी है सिर बाणी मां करना इतिहास दसदा कि पंजवें पातशाह गुरु अर्जन देव महाराज पुंजे चादर की विछाई करके ना आप पुंजे रात के समय आराम करते तो गुरु ग्रंथ साहिब के सुखासन पलंगा साहिब से किए जाते सन जिन बाणी अदब ना धारा अद लैके जाना खालसा जी की यह मिलूगा तो जिवें लैक पुत अपने प्यो का सत्कार करता है पोती लैक भी पुत नलैक भी पुत खुशी पिता की लैक न मिलती नलैक नहीं मिलती क्या दो वाहू लैक पुत पिता की खुशी मिलती नलैक नहीं मिलती है सिख गुरमुख भी सिख तो मनमुख भी सिख पर सिख सिख में बड़ा फर्क है खालसा जी गुरु की खुशी आग्ञाकारी सिख न मिलनी है आग्ञाकारी बकरा जीओ सदा सहेला कर लीओ मगर में रोज पढ़ते लख खुशियां पातशाहियां खुशियां मिल जाएगियां बख्शिशा हो जाएगियां जे आप गुरु का सत्कार करांगे माफ करना तो प्यो की खुशी लैनी है तो प्यो का सत्कार करना पवेगा पिता के कहे के मुताबिक चलना पवेगा। एक बार पढ़ना करो खालसा जी लखां खुशियां ते लखां ही पातशाहियां जे सतगुरु मेरा नजर करे Oh,
हौले हौले साडे पास नारद मुनि आया जी तो साडे चरण विच दो महूर पंछी दे खंभ रख के नमस्कार करके चला गया है। पाचा लगे कि तीरा ना महूर पंछी दे खंभ पते हुए सी सिखो हमाऊ पंछी इस मात लोक ते नहीं रहिंदा और आकाश लोक विच रहिंदा। हमाऊ पंछी धरती ते नहीं रहिंदा आकाश लोक ते रहिंदा। हमाऊ पंछी दे खंभा विच गोणे सिवत है जेड़ी वस्तु हमाऊ पंछी दे खंभा ना बन के उतां छड़ी जावे हमाऊ पंछी दे खंभ उस तीर नू उस वस्तु नू उत्थे लै जांदे ने जिथे हमाऊ पंछी रहिंदा है। ਪਤਾ ਲੱਗੇ ਕਿ ਸਿੱਖੋ ਹਮਾਉ ਪੰਛੀ ਦੇ ਖੰਭ ਤੀਰਾਂ ਨੂੰ ਆਕਾਸ਼ ਲੋਕ ਨੂੰ ਲੈ ਗਏ ਨੇ। ਗੁਰਦੇਵ ਲੱਗੇ ਕਿ ਸਿੱਖੋ ਜਿਹਦੇ ਹਮਾਉ ਪੰਛੀ ਦੇ ਖੰਭਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਗੁਣ ਹੈ ਜਿਹੜੀ ਵਸਤੂ ਹਮਾਉ ਪੰਛੀ ਦੇ ਖੰਭਾਂ ਨਾਲ ਬੰਨ ਕੇ ਤੁਹਾਨੂੰ ਛੱਡੀ ਜਾਵੇ। ਹਮਾਉ ਪੰਛੀ ਦੇ ਖੰਭ ਉਸ ਵਸਤੂ ਨੂੰ ਉੱਥੇ ਲੈ ਜਾਂਦੇ ਨੇ ਜਿੱਥੇ ਹਮਾਉ ਪੰਛੀ ਰਹਿੰਦਾ ਹੈ। ਇਵੇਂ ਜਿਹੜਾ ਸਿੱਖ ਹੈ ਤੀਰ ਦੀ ਲਈ ਆਈ ਹੈ ਮੈਂ ਕਰਨਾ ਹਮਾਉ ਪੰਛੀ ਦੇ ਖੰਭਾਂ ਨਾਲ ਤੀਰ ਬੰਨਦੇ ਸੀ ਹਮਾਉ ਪੰਛੀ ਦੇ ਖੰਭ ਤੀਰਾਂ ਨੂੰ ਆਕਾਸ਼ ਲੋਕ ਨੂੰ ਲੈ ਗਏ ਨੇ। ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਜਿਹੜੀ ਗੁਰਬਾਣੀ ਹੈ ਇਹ ਅਕਾਲ ਪੁਰਖ ਦੇ ਖੰਭ ਹਨ ਸਿੱਖ ਤੀਰ ਦੀ ਨਿਆਈ ਹੈ। ਜਿਹੜਾ ਸਿੱਖ ਬਾਣੀ ਰੂਪੀ ਅਕਾਲ ਪੁਰਖ ਬਾਣੀ ਅਕਾਲ ਪੁਰਖ ਮਤ ਕਰਨ ਜਿਹੜੀ ਬਾਣੀ ਹੈ ਇਹ ਅਕਾਲ ਪੁਰਖ ਜਿਵੇਂ ਹਮਾਉ ਪੰਛੀ ਦੇ ਖੰਭਾਂ ਵਿੱਚ ਗੁਣ ਹੈ ਜਿਹੜੀ ਵਸਤੂ ਉਹਦੇ ਖੰਭਾਂ ਨਾਲ ਬੰਨ ਦਿੱਤੀ ਜਾਵੇ ਆਕਾਸ਼ ਲੋਕ ਨੂੰ ਲੈ ਜਾਂਦੇ ਨੇ। ਬਾਣੀ ਅਕਾਲ ਪੁਰਖ ਦੇ ਖੰਭ ਨੇ ਸਿੱਖ ਤੀਰ ਦੀ ਤਰ੍ਹਾਂ ਜਿਹੜਾ ਸਿੱਖ ਮਾਫ ਕਰਨਾ ਬਾਣੀ ਰੂਪੀ ਖੰਭਾਂ ਨਾਲ ਜੁੜ ਜਾਏਗਾ ਮਾਫ ਕਰਨਾ ਜਿਵੇਂ ਤੀਰਾਂ ਨੂੰ ਖੰਭ ਆਕਾਸ਼ ਲੋਕ ਨੂੰ ਲੈ ਗਏ ਬਾਣੀ ਰੂਪੀ ਖੰਭ ਸਿੱਖ ਨੂੰ ਸੱਚਖੰਡ ਲੈ ਜਾਣਗੇ ਕਿਉਂਕਿ ਬਾਣੀ ਸੱਚਖੰਡ ਤੋਂ ਆਈ ਹੈ। ਕਵਿਤਾ ਦੀ ਜਿਹੜੇ ਸੱਜਣ ਕਹਿੰਦੇ ਨੇ ਬਾਣੀ ਪੜ੍ਹਨ ਦੀ ਲੋੜ ਨਹੀਂ ਮਾਫ ਕਰਨਾ ਆਪਣੇ ਮਨ ਵਿੱਚ ਝਾਤੀ ਮਾਰ ਲਓ ਰੋਜ਼ ਪੜ੍ਹਦੇ ਧੁਰਕੀ ਬਾਣੀ ਆਈ ਇਹ ਮਾਪੀ ਚੰਡੀਗੜ੍ਹ ਲੁਧਿਆਣੇ ਨਹੀਂ ਆਈ ਇਹ ਅਮਰੀਕਾ ਕੈਨੇਡਾ ਇੰਗਲੈਂਡ ਤੋਂ ਨਹੀਂ ਆਈ। ਅੰਗਰੇਜ਼ੀ ਬੋਲੀ ਯੂਰਪਨ ਕੰਟਰੀਆਂ ਤੇ ਵੈਸਟਰਨ ਕੰਟਰੀਆਂ ਦੀ ਹੈ ਬੋਲੀ ਇੰਡੀਆ ਤੋਂ ਜਾ ਰਹੀ ਹੈ। ਇੰਡੀਆ ਦੀ ਬੋਲੀ ਅੰਗਰੇਜ਼ੀ ਨਹੀਂ ਅੰਗਰੇਜ਼ੀ ਵੈਸਟਰਨ ਕੰਟਰੀਆਂ ਤੇ ਯੂਰਪਨ ਕੰਟਰੀਆਂ ਦੀ ਬੋਲੀ ਹੈ। ਅੰਗਰੇਜ਼ੀ ਨੂੰ ਇੰਡੀਆ ਤੋਂ ਅੰਗਰੇਜ਼ ਲੈ ਕੇ ਗਿਆ ਸੀ। ਮਾਫ ਕਰਨਾ ਜਿਹੜੀ ਬਾਣੀ ਹੈ ਇਹ ਸੱਚਖੰਡ ਦੀ ਬੋਲੀ ਹੈ। ਇਸ ਬੋਲੀ ਨੂੰ ਸੱਚਖੰਡ ਤੋਂ ਗੁਰੂ ਨਾਨਕ ਮਹਾਤਮਾ ਵਿੱਚ ਲੈ ਕੇ ਆਇਆ ਸੀ। ਮਾਫ ਕਰਨਾ ਮਾਪੁਰਖ ਪੜ੍ਹਿਆ ਕਰਦੇ ਸਨ ਸਿੰਘਾ ਜਿਵੇਂ ਖੰਭ ਹਮਾਇੂ ਪੰਛੀ ਤੱਕ ਮਾਫ ਕਰਨਾ ਹਮਾਇੂ ਪੰਛੀ ਦੇ ਖੰਭ ਤੀਰਾਂ ਨੂੰ ਕਾਸ਼ ਲੋਕ ਨੂੰ ਲੈ ਗਏ ਇਵੇਂ ਜਿਹੜੇ ਸਿੱਖ ਬਾਣੀ ਨਾਲ ਜੁੜਨਗੇ ਸਤਵੇਂ ਪਾਤਸ਼ਾਹ ਦੇ ਵੱਡੇ ਸਾਹਿਬਜ਼ਾਦੇ ਸਨ। ਇਤਿਹਾਸ ਦੱਸਦਾ
इतिहास दसदा कि बाबा राम राय तू नायक बन के पुत्र अज तक किसी का नहीं होया। वो एक पुत्र एक गलती कर दे नायक पुत्र एक गल कह दे कि मिट्टी बेईमान की आए हाय हाय कि मिट्टी बेईमान की पैदा पई घुमिहार सारी जिंदगी गुरु हर है सब ने बाबा राम राय ने मत्थे नहीं सी लाया। हशर की होया जब अंतम समा बाबा राम राय का आया मसंदा ने जूंदे का संस्कार कर दिता सी खालसा जी। वो एक तो एक अखर कहण वाले बाबा राम राय फिर गुरु पुत्र एक बारी कह दियो वाहगुरु वो एक बारी फिर कह दियो वाहगुरु एक अखर बदल वाले मिट्टी मुसलमान की दिखा तो मिट्टी बेईमान की कहने वाले एक बधाई लाके जायो सिंह जुड़ना जिंदगी से टुटना मौत है। अज बधाई लाके जायो कि अज तू गुरु ग्रंथ साहब के चरणों में जुड़ांगे ना करना खालसा दी एक अखर बदल वाले बाबा राम राय जी मसंदा ने जूंदियां नूं सारिया जूंदे का संस्कार किया। और जो सज्जन कहते ने बाणी पढ़ने की लड़ नहीं माफ करना अपने मन में झाटियां मारन उन्हों का की हाल होगा खालसा जी माफ करना संत सुख हो सब की बाणी आई दास अगे ना जावे Thank you.
ਬਾਣੀ ਜਿਹਦੇ ਵਿੱਚ ਬੜੀਆਂ ਬੜੀਆਂ ਅਰਥਾ ਸ਼ਕਤੀਆਂ ਹਨ, ਵਰਤਾਂ ਹਨ। ਮਨ ਨੂੰ ਅਰਥਾ ਸ਼ਕਤੀਆਂ ਦਾ ਸਮੁੰਦਰ ਹੈ। ਗੁਰੂ ਕੀ ਸੰਗਤ ਇਸੀ ਮੌਕੇ ਸ਼੍ਰੀ ਗੁਰੂ ਹਰਗੋਬਿੰਦ ਸਾਹਿਬ ਮੀਰੀ ਪੀਰੀ ਦੇ ਮਾਲਕ ਆਪ ਜੀ ਦੇ ਰੂਹਾਨੀ ਦਰਬਾਰ ਲੱਗੇ ਹੋਏ ਨੇ। ਆਪ ਜੀ ਨੇ ਗੁਰੂ ਕੀ ਸੰਗਤ ਚਾਰ ਜੰਗ ਲੜੇ। ਆਖਰੀ ਜੰਗ ਹਜੂਰ ਦਾ ਸ਼੍ਰੀ ਕਰਤਾਰਪੁਰ ਸਾਹਿਬ ਦਾ ਜੰਗ ਸੀ। ਇਸ ਜੰਗ ਦੇ ਵਿੱਚ 88,000 ਤੁਰਕਾਂ ਨੂੰ ਮੌਤ ਦੇ ਘਾਟ ਉਤਾਰਿਆ। ਪੈਂਦੇ ਖਬਰ ਕੇ ਕਾਲੇ ਖਬਰ ਕੇ ਜਰਨੈਲ ਇਸ ਜੰਗ ਦੇ ਵਿੱਚ ਗੁਰੂ ਕੀ ਸੰਗਤ ਮੌਤ ਦੀ ਭੇਟਾ ਕੀਤੇ ਸਨ, ਮੌਤ ਦੀ ਘੋੜੀ ਚੜਾਏ ਸਨ। ਇੱਕ ਦਫ਼ਾ ਦਾ ਐਸਾ ਜਿਗਰਾ ਗੁਰਦਰ ਵਾਲੀ ਦਰਬਾਰ ਲੱਗੇ ਹੋਏ ਨੇ। ਦੇਵਤਿਆਂ ਦੇ ਨਿਆਈ ਸਿੱਖ ਸਤਗੁਰ ਪਾਤਸ਼ਾਹ ਦੇ ਚਰਨਾਂ ਵਿੱਚ ਬੈਠੇ ਹੋਏ ਨੇ। ਜਿਵੇਂ ਕਰੋੜਾਂ ਚਕੋਰਾਂ ਚੰਦਰਮਾ ਦਾ ਦੇਖਣਾ ਝਾਕਣਾ ਬੰਦ ਨਹੀਂ ਕਰਦੀਆਂ, ਗਰਦਨ ਭਾਵੇਂ ਟੁੱਟ ਜਾਏ ਮੁੜ ਜਾਏ ਇਸ ਗਲਤੀ ਚਿੰਤਾ ਨਹੀਂ, ਫਿਕਰ ਨਹੀਂ, ਪ੍ਰਵਾਹ ਨਹੀਂ। ਗੁਰੂ ਕੇ ਸਿੱਖਾਂ ਦੇ ਗੁਰੂ ਸੂਰ ਦਾ ਧਿਆਨ ਧਰਿਆ ਹੋਇਆ, ਸਮਾਂ ਬੀਤਦਾ ਤੁਰਿਆ ਜਾਂਦਾ। ਬੜੇ ਬੜੇ ਕਮਾਈਆਂ ਵਾਲੇ ਸਿੱਖ ਗੁਰੂ ਕੇ ਦਰਬਾਰ ਦੇ ਉੱਪਰ ਬੈਠੇ ਹੋਏ ਨੇ। ਮੁਕਦੀ ਗੱਲ ਕਿ ਸਵਾਸੋ ਸਬਦ ਕਰਨ ਵਾਲੇ ਸਿੱਖਾਂ ਨੂੰ ਲਾਇ ਕੇ ਬ੍ਰਹਮ ਗਿਆਨੀ ਤੱਕ ਸਿੱਖ ਗੁਰੂ ਕੇ ਦਰਬਾਰ ਦੇ ਵਿੱਚ ਬੈਠੇ ਹੋਏ ਸਿੱਖਾਂ ਨੇ ਗੁਰੂ ਸੂਰ ਦਾ ਧਿਆਨ ਧਰਿਆ ਹੋਇਆ। ਧਿਆਨ ਬੜਾ ਮਿਹਣੇ ਹੁੰਦਾ ਖਾਸ ਤੁਹਾਡੀ, ਜਿਹਦੀ ਸੰਗਤ ਕਰੋਗੇ ਉਹਦਾ ਹੋ ਜਾਓਗੇ। ਚੋਰਾਂ ਦੀ ਸੰਗਤ ਚੋਰ, ਠੱਗਾਂ ਦੀ ਸੰਗਤ ਠੱਗ, ਜੂਏਬਾਜ਼ਾਂ ਦੀ ਸੰਗਤ ਜੂਏਬਾਜ਼, ਸ਼ਰਾਬੀਆਂ ਦੀ ਸੰਗਤ ਸ਼ਰਾਬੀ ਬਣਾ ਦੇਵੇਗੀ, ਪਰ ਗੁਰੂ ਦੀ ਸੰਗਤ ਸਿੱਖ ਨੂੰ ਆਪਣੇ ਰੂਪ ਦੇ ਦੇਵੇਗੀ। ਐਵੇਂ ਨਹੀਂ ਸੀ, ਅਮਰ ਛਕਾਉਣ ਸਮੇਂ ਸਤਿਗੁਰੂ ਗੁਰੂ ਕਲਗੀਧਰ ਪਾਤਸ਼ਾਹ ਜੀ ਨੇ ਬਚਨ ਕੀਤੇ ਦਇਆ ਸਿੰਘ ਜੀ, ਅੰਮ੍ਰਿਤ ਛੱਕ ਕੇ ਤੁਸੀਂ ਮੇਰੇ ਸਿੱਖ ਤਾਂ ਸੱਜ ਗਏ ਹੋ, ਪਰ ਜਦੋਂ ਅੰਮ੍ਰਿਤ ਵੇਲੇ ਉੱਠ ਕੇ ਦਾਤਰ ਦਾ ਇਸ਼ਨਾਨ ਕਰਨ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਤੁਸੀਂ ਨਿਰਦਰੋਹ ਦਾ ਨਿਤਰਮ ਕਰਿਆ ਕਰੋਗੇ। ਨਿਰਦਰੋਹ ਦਾ ਨਿਤਰਮ ਕਰਨ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਦਇਆ ਸਿੰਘ ਜੀ ਜਦੋਂ ਤੁਸੀਂ ਸ਼ੀਸ਼ੇ ਵਿੱਚ ਆਪਣਾ ਮੂੰਹ ਵੇਖਿਆ ਕਰੋਗੇ ਨਾ, ਜਿਵੇਂ ਦੁੱਧ ਦੇ ਉੱਤੇ ਮਲਾਈ ਆ ਜਾਂਦੀ, ਇਵੇਂ ਤੁਹਾਡੇ ਆਪਣੇ ਸਿੱਖ ਤੋਂ ਮੇਰੇ ਸਿੱਖ ਦੇ ਦਰਸ਼ਨ ਹੋਇਆ ਕਰਨਗੇ। ਐਵੇਂ ਨਹੀਂ ਸੀ ਕਿ ਖਾਲ ਤੋਂ ਮੇਰਾ ਖਾਲ ਖਾਲ ਤੋਂ ਮੈਂ ਕਰਨ ਵਾਸ। ਬੜੇ ਬੜੇ ਕਮਾਈਆਂ ਵਾਲੇ ਸਿੱਖ ਗੁਰੂ ਕੇ ਦਰਬਾਰ ਦੇ ਵਿੱਚ ਬੈਠੇ ਹੋਏ ਨੇ। ਬਦਲ ਰਾਮ ਚੋਰਾਂ ਨੇ ਸਮਾਂ ਬੀਤਦਾ ਤੁਰਿਆ ਜਾਂਦਾ, ਉਹ ਸਮਾਂ ਗੁਰੂ ਕੀ ਸੰਗਤ ਹੋ ਆਇਆ ਜਦੋਂ ਸਤਿਗੁਰੂ ਹਰਗੋਬਿੰਦ ਜੀ ਮਹਾਰਾਜ ਬਦਲ ਕਰਦੇ ਕਰਦੇ ਸਿੱਖ ਸੰਗਤ ਤੱਕ ਸੰਬੋਧਨ ਕਰਦੇ ਹੋਏ ਕਹਿ ਲੱਗੇ, ਗੁਰੂ ਨਾਨਕ ਦੀ ਸੰਗਤ ਕੋਈ ਗੁਰੂ ਕਾ ਸਿੱਖ ਉੱਠੇ ਜੋ ਇੱਕ ਮਨ ਇੱਕਜੁੱਟ ਹੋ ਕੇ ਸ਼੍ਰੀ ਜਪਜੀ ਸਾਹਿਬ ਦਾ ਸ਼ੁੱਧ ਪਾਠ ਸੁਣਾਵੇ। ਗੁਰੂ ਹਰਗੋਬਿੰਦ ਜੀ ਦੇ ਕਹਿਣ 'ਤੇ ਭਾਈ ਗੋਪਾਲਾ ਨਾਲ ਕਰਕੇ ਬੜਾ ਭਰੋਸੇ ਵਾਲਾ ਅਮਰ ਸ਼ਰਧਾਲੂ ਸਿੱਖ ਗੁਰੂ ਕੀ ਸੰਗਤ ਘਰ 'ਚ ਪੜ੍ਹਨ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਉੱਠ ਖਲੋਤਾ ਹੋਇਆ ਸਤਿਗੁਰੂ ਹਰਗੋਬਿੰਦ ਜੀ ਮਹਾਰਾਜ ਦੇ ਚਰਨਾਂ ਦੇ ਦੋਵੇਂ ਪ੍ਰਾਰਥਨਾ ਕੀਤੀ ਗਈ ਮਾਲ, ਜੇਕਰ ਹਜ਼ੂਰ ਦਾ ਹੁਕਮ ਹੋਵੇ ਤਾਂ ਦਾਸ ਸ਼੍ਰੀ ਜਪਜੀ ਸਾਹਿਬ ਦਾ ਸ਼ੁੱਧ ਪਾਠ ਸੁਣਾ ਸਕਦਾ। ਗੁਰਬਾਣੀ ਦਾ ਸਤਿਕਾਰ ਕਰਨ ਵਾਸਤੇ ਸਤਿਗੁਰੂ ਹਰਗੋਬਿੰਦ ਜੀ ਮਹਾਰਾਜ ਨੇ ਇੱਕ ਚੌਂਕੀ ਵਗੈਰਾ ਮੰਗਵਾ ਲਈ, ਜਿਸ 'ਤੇ ਚਾਦਰ ਵਗੈਰਾ ਦੀ ਸਾਹਸ ਸ਼ਾਹੀ ਵਗੈਰਾ ਕਰ ਦਿੱਤੀ ਗਈ। ਭਾਈ ਗੋਪਾਲਾ ਜੀ ਨੂੰ ਹੁਕਮ ਹੋਇਆ ਇਸ ਚੌਂਕੀ 'ਤੇ ਬੈਠ ਕੇ ਸ਼੍ਰੀ ਜਪਜੀ ਸਾਹਿਬ ਦਾ ਪਾਠ ਸੁਣਾਉਣਾ ਕਰੋ। ਭਾਈ ਗੋਪਾਲਾ ਜੀ ਨੇ ਸਤਿਗੁਰੂ ਹਰਗੋਬਿੰਦ ਜੀ ਦੇ ਸੁਖ ਦਾ ਧਿਆਨ ਕਰਦੇ ਮਗਰ ਦਾ ਜਪਜੀ ਸਾਹਿਬ ਦਾ ਪਾਠ ਸੁਣਾਉਣਾ ਸ਼ੁਰੂ ਕੀਤਾ। ਮਨ ਵਿੱਚ ਉਤਰ ਕੇ ਧਿਆਨ ਗੁਰਾਂ ਦੀ ਨਿਰਭਉ ਨਿਰਵੈਰ ਅਕਾਲ ਮੂਰਤ ਅਯੂਨੀ ਸਾਹਿਬ ਗੁਰਪ੍ਰਸਾਦ
ਉਹ ਪਾਠ ਸੁਣਾਉਣਾ ਸ਼ੁਰੂ ਕੀਤਾ। ਪਾਠ ਸੁਣਾਉਂਦੇ ਸੁਣਾਉਂਦੇ ਸਾਸੋ ਦੁਨੀਆ ਤੇ ਦੋ ਕਿਸਮ ਦੀ ਸੇਵਾ, ਇੱਕ ਕਾਮਲ ਸਹਿਤ ਸੇਵਾ, ਦੂਜੀ ਨਿਸ਼ਕਾਮ ਸੇਵਾ। ਕਾਮਲ ਸਹਿਤ ਸੇਵਾ ਉਹਨੂੰ ਕਹਿੰਦੇ ਨੇ ਜਿਹੜੀ ਕਿਸੇ ਦੀ ਇੱਛਾ ਨੂੰ ਮੁੱਖ ਰੱਖ ਕੇ ਕੀਤੀ ਜਾਵੇ। ਜਿਵੇਂ ਕਿਸੇ ਦੇ ਘਰੋਂ ਬਿਮਾਰੀ ਨਾ ਨਿਕਲਦੀ ਹੋਵੇ, ਮਰਦ ਚਰਨ ਚ ਅਰਦਾਸ ਕਰਨੀ, ਮਰ ਕਿਰਪਾ ਕਰੋ ਮੇਰੇ ਘਰੋਂ ਬਿਮਾਰੀ ਨਿਕਲ ਜਾਏ, ਮੈਂ ਫਟਫਟ ਸਭ ਕਰਵਾਵਾਂਗਾ, ਕਿਸੇ ਦੇ ਪਲਾਦ ਦੇ ਇਲਾਜ ਨਾ ਹੋਵੇ, ਗਰੀਬ ਨਿਵਾਜ ਮੇਰੇ ਪੁੱਤਰ ਦੀ ਦਾਤ ਬਖਸ਼ੋ, ਮੈਂ ਫਟਫਟ ਕਰਵਾਵਾਂਗਾ, ਕਿਸੇ ਦਾ ਕਾਰੋਬਾਰ ਮੈਂ ਚੱਲਦਾ ਹੋਵੇ। ਯਾਨੀ ਜਿਹੜੀ ਇੱਛਾ ਕਿਸੇ ਇੱਛਾ ਨੂੰ ਮੁੱਖ ਰੱਖ ਕੇ ਕੀਤੀ ਜਾਂਦੀ ਹੈ ਉਹਨੂੰ ਗੁਰੂ ਪਿਆਰੇ ਕਾਮਨ ਸਹਿਤ ਸੇਵਾ ਕਹਿੰਦੇ ਨੇ। ਦੂਜੀ ਸੇਵਾ ਨਿਸ਼ਕਾਮ ਸੇਵਾ, ਜਿਹਦੇ ਵਿੱਚ ਖਾਲਸਾ ਜੀ ਕਬੀਰ ਮੇਰਾ ਕੁਝ ਮੈਂ ਕਿਛ ਨਹੀਂ, ਜੋ ਕਿਛ ਹੈ ਸੋ ਤੇਰਾ, ਤੇਰਾ ਤੁਝਕੋ ਸੌਂਪ ਤੇ ਕਿਆ ਲਾਗੇ ਮੇਰਾ, ਸੇਵਾ ਕਾ ਕੋਈ ਨਿਕਾਮੀ ਜਿਸਕੋ ਹੋ ਪ੍ਰਾਪਤ ਸੁਆਮੀ, ਐਵੇਂ ਕਿਆ ਗੁਰ ਕੇ ਗ੍ਰਹਿ ਸਿਰ ਵਿੱਚ ਰਹੇ, ਹੁਣ ਕੀ ਆ ਗਿਆ ਮਨ ਮੈਂ ਸਹਿਰੈ, ਸੇਵਾ ਕਾ ਕੋਈ ਨਿਕਾਮੀ ਜਿਸਕੋ ਹੋਤ ਪ੍ਰਾਪਤ ਸੁਆਮੀ। ਜਿਹਦੇ ਬਾਰੇ ਗੁਰੂ ਸਾਹਿਬ ਖਾਲਸਾ ਬਾਬਾ ਜੀ, ਜਿੱਥੇ ਕੋਈ ਇੱਛਾ ਨਹੀਂ, ਜਿੱਥੇ ਕੋਈ ਚਾਹਨਾ ਨਹੀਂ, ਜਿਹੜੀ ਆਪਣੀ ਹੋਵੇ ਤਿਆਗ ਕੇ ਕੀਤੀ ਜਾਂਦੀ ਹੈ। ਪੁੱਤਰ ਮਨ ਦੀ ਭੁੱਖ ਦੇ ਦੇ ਨਾਨਕ ਨੂੰ ਭੁੱਖੀਆ। ਕਿਸੇ ਦਾਲ ਚ ਉਸ ਨੂੰ ਰੱਖ ਕੇ ਉਹਦਾ ਸਤਿਕਾਰ ਨਹੀਂ ਕੀਤਾ। ਰਾਜਾ ਸੋਚਦਾ
थोड़ी है। राजा सुनों के सोचता भी खजाना मंत्री कहता भी तैयार कर दी जमीन का पट्टा मालिक के नाम से कर दो। गुरु किसा हो मालिक का सुनिया ना गया दोवे जोड़ के बेनती की सरकार वाह वाह शब्द सारे करते हो मैंने कुछ नहीं चाहिए तेरे को सब कुछ काम से हो। उस मौके राजा खजाना मंत्री को कहता फिर करो एक बादल का जो तू मेरी धर्म भैन नहीं मेरा अद्धा राज इस बादल के नाम से कर दो। देखो सात संगत जे मन सौ सुने सोनी मोह लैके चुप कर जाती गल फिर भी खत्म हो जानी सी हजार मोह लैके चुप कर जाती गल फिर भी खत्म हो जानी सी जे सौ पिंड की हजार पिंड की जमीन लैके मन चुप कर जाती गल फिर भी खत्म हो जानी सी। मालन की निष्काम सेवा करके नाले राजे की धर्म भैन बनी नाले मालन नूं राजे का अद्धा राज मिलिया। वैरू कहिंदा मेरे चार किस्म वैरू राजा का राजा वैरू अंतरजमी कहिंदा मेरे चार किस्म के भगत ने पहले मेरे भगत वह ने जिहड़े मेरे तो दुनिया मंगते हैं चंगी धरत होवे जमीना हो जदो जगदादा हो। परमेश्वर कहिंदा इन्हां गल्लां दा मेरे कोई घाटा नहीं सारे मंगण वास्ते तो आए हैं ना हाँ माफ कर जो मंगे सो देवे रब अपने भगत देवे। ये तो अगे परमेश्वर कहता है मेरे वो भगत ने जो स्वर्ग लोग के सुख मंगते हैं वैगुरु अंतरजमी कहता है इन गलों का भी मेरे कोई घाटा नहीं। तीजे मेरे भगतों ने जो मेरे वैकुंठ धाम यानी सचखंड के सुख मंगते हैं वैगुरु राजा का राजा है वैगुरु अंतरजमी कहता है इन सुखों का भी मेरे कोई घाटा नहीं। जेड़े मेरे प्यारे मेरे मंगते हैं मैं उन्होंने बख्शित करता जो तो मेरे भगतों ने जेड़े मेरे पास कुछ नहीं मंगते जेड़े सिर्फ मेरा नाम मंगते हैं मेरी प्राप्ति मंगते हैं वैगुरु अंतरजमी कहता है योजे संत भगतों का मैं सेवादार बनिया फिरता जेड़े मेरे तो कुछ नहीं मंगते और फिर जो मेरा है वह सब कुछ ही उन्होंने है फरीदा आप बारे मैं मिलिया सुख हो जे तू मेरा हो रहे सब जग तेरा होए। क्यों गुरु किशन भाई गोपाला जी बड़े सास एकांत एकाग्रचित करके गुरबाणी सुना रहे हैं करना कोई नहीं चाहना कोई नहीं इच्छा कोई नहीं पर मन की अवस्था चढ़ जाते टीले ते टीला ना पहाड़ का चढ़ जा टीले ते डिग पवे ते टीले ते लत मार जा अखा बेईमान हो जा तिते ते महाराजा भरथरी उज्जैन का राजा होया महाराजा बिक्रमजीत का वड्डा भरा सी ठाई राणिया छड़ के बरागी होया सी खालसा जी गोरखनाथ का पानी भरता पै रात रही उठ के ये बाणी इस करके चरण की सी रोगा राजे कन्न पड़ाए दरदर मंगै भिख्या जाए माफ करना गुरु की संगत उज्जैन का राजा होया ठाई राणिया छड़ के बराग लगा सी गोरखनाथ का पानी भरता है सुमेर पर्वत उत्ते गुरु की संगत अज पै रात रही समा चंद्रमा जोबन से है पूर्णमाशी की रात है रात एक डेढ़ बजे राजा भरथरी साहब तो बहुत वे वे पानी के ढोल वहंगी बगैर के रख के वहंगी कंधे त रख चढ़ के तुर के तुरया आ कहते ने रस्ते किसी ने पान चप के थुकया आया सी पान का रंग लाल होता माफ करना चाननी रात में पान वाला थुक सी जिहड़ा लाल की तरह चमकिया लाल समझ के महाराजा भरथरी चकन लगा जब लाल समझ के लगा ना चकन खालसा जी वह थुक सी थुक दे नाल हथ भर गया राजे भरथरी दियां धारां निकल गईयां ओह मणक तां राज छड़ दिता खजाने छड़ दिते दौलतां छड़ दित्तियां मंत्री वजीर टहलकर अहलकर छड़ दिते राणियां महाराणियां गोरियां दासियां छड़ दित्तियां सब कुछ छड़ दिता। मना जे तू डिगण लगा ते थुक ते डिग पिया तदे बाणी च पातशाह फरमाउंदे ने मन के मारे मर गया काजी मुन्ना सेख माफ कर लो गुरु की संगत भाई गोपाला जी पाठ सुनते जा रहे हैं सोदर की पौड़ी ते पुजे सतगुरु गुरु हरगोबिंद जी ने देखिया सिख की इच्छा कोई नहीं जेड़े सज्जन कहिंदे ने पाणी पड़न की लोड़ नहीं अज नवे साल की बधाई लैके जायो
आप बाणी पढ़िया करो, आप नितनेम करिया करो, बच्चों नूं बाणी पढ़ाओ, गुरमत राह ते चलो। कहिंदे ने सतगुरु गुरु हरगोबिंद जी महाराज सोचां च पै गए, सिख की इच्छा कोई नहीं, सिख का फुरना कोई नहीं, सिख नूं की दिता जाए। माफ करना खालसा जी, हजूर ने सोचा सिख नूं हिंदुस्तान का राज दे दिए, सोचा गल थोड़ी है। क्यों? गुरु किसे तो वड्डे वड्डे राजे नूं भूगण तां कि त्रिशन ना बूझी। हजूर ने सोचा गल थोड़ी है, सत वस्तु के सामने नासवंत वस्तु की मायने रखती है। सत परमेश्वर का नाम, सत बाणी, बाणी प्रभु की सबको बोलता है, आप अडोल ना कभू डोलता है। सत वस्तु के सामने सत वस्तु की मायने रखती है, सारा संसार का सत आ, बाणी सत आ। तत्ते रविदास जी फरमाते ने, नाम तेरे पारती मंजन मुरारे, हर के नाम बिन झूठे सगल सारे। गुरु नानक तो प्रमोद ने कूड़ राजा, कूड़ प्रजा, कूड़ सब संसार। साधु पातशाह जी ने सोचा हिंदुस्तान का राज दे दिए, सोचा कर थोड़ी है, फिर सोचा रिद्धियां सिद्धियां बख्शिश कर दिए, फिर विचारिया रिद्ध सिद्ध समोह है, नाम नसे मने आए। गुरदेव ने सोचा इंद्रापुरी, परमपुरी, शिवपुरी, विष्णपुरी ने सुख दे दिए। हजूर ने माफ करना विचारिया, यह भी गल छोटी है, क्योंकि काल पाए बर्मा पुतरा, काल पाए शिवजू अवतरा, काल पाए कर विष्णु प्रकाशा, सगल काल का किया तमसा। समय के बीतन यह वस्तु यह सुख भी चले जाने ने, यह कुड़िया नहीं रहनगियां। जब कुड़िया नहीं रहनगियां, कुड़िया के सुख किवें आ जाएंगे? खालसा जी इतिहास दसदा, एक जपजी साहब का पाठ सुनाया, जेडे सज्जन कहते बाणी पढ़ने की लोड़ नहीं, वह कन्न खोल के सुन लैन। जे किसी का फिर भी शंका रह जाए तो उसने इतने दस बारह दिन जो रहना। जेडे कहते बाणी पढ़ने की लोड़ नहीं, एक जपजी साहब का पाठ सुनाया, गुरु हरगोबिंद जी ने सिख नूं देण वास्ते कुछ मिल नहीं रहा, कह दे वाहिगुरू। एक पाठ सुनाया गुरु हरगोबिंद जी ने सिख नूं देण वास्ते कोई वस्तु नहीं मिल रही। गुरु हरगोबिंद जी ने सोचते सोचते विचारिया की दिता जाए। गुरु हरगोबिंद जी ने सोचा सिख नूं दाता बना देने, कह दो वाहिगुरू, सिख नूं दाता बना देने। मुकदी गल की गुरु नानक साहब जी गुरता गुरगद्दी बख्श देने। खालसा जी छोटे भांडे विच वड्डी वस्तु समाया नहीं करती, नहीं समाया करती, छोटे भांडे विच वड्डी वस्तु समाया नहीं करती। हजूर ने सोचा सिख नूं दाता बना देने, सच्चा चरण हजूर गुरु हरगोबिंद जी ने उतां चक दे पिछे नूं मुड़ना शुरू कर दिता, पिछे नूं हटना शुरू कर दिता। माफ करना, सिख दे नेत्र खुले, की वेखिया? नज़र गुरु हरगोबिंद जी दे सरूप ते पई, गुरु टुट गया, कह दे वाहिगुरू, गुरु मेहरबान हो गया। आप जिन्हें अज गुरु घर हाजरियां भर रहे हो, समझो तुहाडे ते गुरु ग्रंथ साहिब जी टुट गए, तुहाडे ते गुरु साहिब की मेहर है। गुरु घर आना नहीं, गुरु घर लेना भी की है। गुरु हरगोबिंद जी महाराज ने कहते ने सज्जा चरण चक दे पिछे हटना शुरू करता, सिख दे नेत्र खुले, माफ करना देखिया, नजर पई सतगुरु गुरु हरगोबिंद महाराज सरूप ते, वेख्या गुरु टुट गया, गुरु मेहरबान हो गया। सतगुरु होए दयाल तो शरदा पूरी है, सतगुरु होए दयाल तो कभू ना झूरी है। माफ करना समा आग्या नहीं दिता। कहते ने कि सिख ने सोचा कि गुरु साहब टुट गए, अपने आप नूं कहता गोपालिया गुरु मेहरबान हो गया, गुरु टुट गया। वो भाई गोपालिया जेडे कहते बाणी पढ़ने की लोड़ नहीं, वह फिर बाणी तो साडा गुरु है। असल मतलब उन्होंने कहता कि बाणी नूं गुरु कहने की लोड़ नहीं, कह दो भाई। कभी समा बनिया तो तुहाडे खुले दर्शन करांगे। ये चालां ने सिक्खी नूं खत्म करन दीआं। अज कहते बाणी पढ़ने की लोड़ नहीं, कल नूं कहणगे गुरु ग्रंथां नूं गुरु भी कहने की लोड़ नहीं। बाणी नूं तां गुरु मानदे आ, बाणी गुरु, गुरु है बाणी, विच बाणी अमृत सारे। गुरबाणी कहे
सेवक चल माने पर तख गुरु नस्तारे। कहते हैं सतगुरु गुरु हरगोबिंद जी महाराज खालसा जी जो सिख की नज़र पई वेख्या तो उठ गया ने जगह जुदा का जमाना सी। भाई गोपाला मन च सोचता ओ गोपालिया अज जो मंगेगा वह मिल जाएगा। माफ करना खालसा जी जेड़े सज्जना ने इतिहास पढ़िया जब भाई मणि सिंह का बंद बंद कटिया गया कई कहते वैरू वैरू कही जाओ बाणी पढ़न की लोड़ नहीं। जब भाई मणि सिंह का भाई बत्ती दास का सिर ते आला चलिया भाई बत्ती दास भी वैरू वैरू कह सकता सी। एक बार कह दो वैरू माफ करना जेड़े सज्जना ने इतिहास पढ़िया भाई मत्ती दास के सिर ते आला रखा गया। भाई मत्ती दास ने जपजी साहब के पाठ शुरू कर दते आरा चलते चलते चल गया सी। एक किस्सा खब्बे तो दूजा सज्जे शरीर के दो हिस्से हो गए सुन पर श्लोक पढ़ने वाला बाकी रह गया सी। एक किस्से विचों जपजी साहब के श्लोक की पहली तुक की आवाज निकल रही सी दूजे हिस्से विचों जपजी साहब के श्लोक की दूजी तुक की आवाज निकल रही थी। पवन गुरु पाणी पिता माता धरत महत और सज्जन अपने मन में झाटियां मारन जेड़े कहें बाणी पढ़ की लोड़ नहीं इतिहास पढ़ो इतिहास। जदू नौवें पातशाह की शहीदी हुई नौवें पातशाह गुरु तेग बहादुर जी महाराज ने जपजी साहब के पाठ शुरू किए तो जनाब न आख्या सी जनाबदा जदों असी जपजी साहब के पाठ का भोग पावे असी अपने सज्जे हाथ की उंगली का इशारा करांगे। माफ करना तू तलवार का वार कर लेना आने वाले दीवाना में विचार करांगे। गुरु तेग बहादुर जी शहीदी देन समय जपजी साहब का पाठ करते हैं भाई बत्ती दास जपजी साहब का पाठ करता है भाई सत्ती दास जी के शरीर के चार फिर रूई लपेट के मिट्टी का तेल सड़ के जूंदे अग ला दी गई। आ जपजी साहब का पाठ पढ़ते शहीद हो गया भाई मणि सिंह का बंद बंद जो कटिया जा रहा थी। खालसा जी गल बहुत लंबी है समा थोड़ा आग्या नहीं दिता वधाई इन्नी की ला दौ गुरसिखा मन वधाइया जीनी मेरा सतगुरु डिठा राम राधे कोई कर कल सुनावे हर नाम की सो लगे गुरसिखा मन मिठा। खालसा जी हरिमंदर साहब के मुख ग्रंथी सन सेवादार वजो सेवा करते सन अजकल के ग्रंथियों के खिलाफ योदा प्रचार हो रहा है कि भाई का कड़ा खड़ा खा खा के फिट गए ने वो मैं गया और भाड़ा भाई जे कड़ा नहीं खाणगे मौरा खाणगे। खालसा जी एक कड़ा खाण वास्ते नहीं जे अमृत वेले गुरु ग्रंथा का प्रकाश करे तो ग्रंथी सिंह कह दो वाहिगुरु जे मर का हुक्मनामा सुनावे तो ग्रंथी सिंह मर के सुखासन की सेवा करे तो ग्रंथी सिंह आ भाई मणि सिंह वर्गे ग्रंथी सिंह ये छोटिया छोट गुरु घर के छोटिया पदवियां नहीं। कहते ने एक दिन की माया मंगी सी समय के हुक्मरान नवाब जकरिया खान ने खालसा जी हरिमंदर साहब की दवाली आ गई गुरु रामदास जी को एक दिन की माया के कुछ माया टैक्स वजो कर वजो मंगी। भाई मणि सिंह ने आख्या सी नवाब खान माफ करना गुरु रामदास जी को कोई पैसा नहीं जिहड़ा कर वजो टैक्स वजो समय की हुकूमत नूं दिता जाए। भाई साहब नूं दौर सद्या गया मैं करना बड़े योग पाए गए भाई मणि सिंह ने आख्या सी नवाब खान मेरा शरीर तेरे हवाले है इहनूं वढ लै इहनूं टुक लै इहनूं कट लै पर गुरु रामदास जी कोल विच एक पैनी भी शाही खजाने वास्ते टैक्स वजो देने वास्ते नहीं है। भाई साहब का फतवा लाया गया फतवा निकलिया भाई मणि सिंह होरां दा बंद बंद कट के शहीद किया जाए। कहते ने बंद बंद कट्ट वाले जलाद नूं हुक्म होया जलाद नूं हुक्म किया गया कि भाई मणि सिंह दा बंद बंद करके कट्टिया जाए शहीद किया जाए। बंद बंद कट्ट वाला डोल गया सी बंद बंद कटाउण वाला नहीं सी डोलिया भाई माफ करना कहते जलाद ने फड़िया टोका अगे वधिया भाई मणि सिंह ने पंजे विच पंजा मिला के जलाद ने वेख्या बंदा बड़ा भोला है समा आग्या नहीं दे रहा जे छोटा छोटा करके कटिया भाई साहब के शरीर का अंत होने लग्या ज्यादा समा लगेगा। भाई जलाद ने सोचा एक टोका कलाई से मारदा दूजा कौड़ी तीजा मोढ़े से
वड्डा वड्डा करके कटांगा ताकि भाई साहब शरीर का अंत छेती हो जाए। जलाद ने पा के पंजे विच पंजा भाई साहब की कलाई रखी मुट्ठी ते मारिया पट के टोका। भाई मणि सिंह ने आखा जलादा आ की कीता तैनू हुक्म होया बंद बंद कट्टण का। मैनू हुक्म होया बंद बंद कटाउण का तैं बंद बंद कट्टणा मैं बंद बंद कटाउणा। बंद बंद कट्टण वाले जलाद बंद कलाई तो शुरू नहीं होंदा बंद कोटे तो शुरू होंदा। तू मैनू छोटे तो छोटा करके कट मैं तेरा जिगरा वेखदा कि बंद बंद कट्टण वाले किवें हस हस के बंद बंद कटदे ने। ओ तू मेरा जिगरा वेख कि बंद बंद कटाउण वाले किवें हस हस के बंद बंद कटाउंदे ने। कहिंदे ने जलाद दे हत्थों टोका भुजे जा पिया सी जलाद दा शरीर ठंडा हो गया सी। भागां वालिओ तेरा ध्यान देना पवेगा। गुरु की संगत नवाब पुछदा सी जलाद नूं की गल होए तेरे हाथ टोका क्यों डुब पिया। आख्या सी जलाद ने नवाब खान मेरे विच हिम्मत नहीं रही मैं सिख दे शरीर दा बंद बंद कट सकां। कहिंदे ने हुक्म होया दूजे जलाद नूं भाई मणि सिंह और सुखनी साहिब दे पार चुप कर लै कह दे वाहिगुरू। जलाद ने टोकरा कोल रख लिया भाई मणि सिंह दा शरीर दा बंद बंद कट्टी जांदा सी। ऐवें नहीं कहा आ वो सिख सतगुर के प्यारे हो गा वो सच्ची बाणी बाणी तक आ वो गुरु केरी बाणियां सिर बाणी। कहिंदे ने जलाद भाई साहब दे शरीर दा टोका टोका करके छोटा छोटा करके टोकरे च पाई जांदा सी। उंगलियां दे पुट्टे पुट्टे गए शरीर दा कुतरा कीता गया पैरां दे पोटे कट्टे गए भाई साहब दे शरीर दा टोका टोका करके टोकरे च पाता। जलाद ने गर्दन ते मारिया टोका भाई मणि सिंह भी वाहिगुरू वाहिगुरू कह सकदा सी। कह दिओ वाहिगुरू जिहड़े कहिंदे ने वाहिगुरू वाहिगुरू कही जाओ महाराज तक कीर्तन कलयुग मैं कीर्तन प्रधाना गुरमुख जपिए लाए ध्याना। जिहड़ा कीर्तन करदा जिहड़ा कीर्तन सुनदा वह आप भी तरदा अपनियां कुल्लां भी तार के लै जांदा। आप तरे सगले कुल तारे दर के पत्सों जाएगा। भागम वाले कहते हैं कि जब गर्दन से मारिया टोका भाई मणि सुबरा का सारा शरीर टोकरे दरख दिता गया। अठवीं अष्टपदी के भुग पाए सन भाई मणि सुबरा बाकी बचदिया 16 अष्टपदियों का पाठ गुरमुख प्यारे भाई मणि सुबरा शरीर के कट्टे बंदा बंदा ने किया। खालसा जी आओ सिख सतगुरु के प्यारे हो आओ सिख सतगुरु के प्यारे हो गावो सच्ची बाणी बाणी तक गावो गुरु घेरी। कहते भाई गोपाला जी का फुरना बन गया समा आग्या नहीं दिता। माफ करना कि गुरु साहब उठ गए फुरना नहीं निष्काम बाणी पढ़ते ने पातशाह दाता बनाते ने फुरना बन गया। गुरु हरगोबिंद जी के पास लख लख दो लख ढाई ढाई लख की कीमत रखने वाले घोड़े सन। इतिहास दसता दिलबाग ते गलबाग नां दे घोड़िया की कोई कीमत नहीं सी दे सकता। भाई गोपाला जी का फुरना बन गया कि जेकर सतगुरु पातशाह मैनू दिलबाग ते गलबाग नां दे घोड़िया विचों एक घोड़ा दे देण मैं जंग दे मैदान विच सब तों अगे होवांगा। सतगुरु गुरु हरगोबिंद जी ने जो सज्जा चरण उतां नूं चक्किया सी खब्बे चरण ते सज्जा चरण टकाउंदे आख्या गोपालिया असीं ते तैनूं सब कुछ दे देण लगे सां तू घोड़े ते डुल गया पाठ सुना तैनूं घोड़ा मिल जाएगा। भाई साहब ने पाठ तां सुनाया पर पहला वाली गल ना रही। पाठ दे भोग तों बाद गुरु हरगोबिंद जी महाराज ने सेवादार सिंह नूं इशारा कीता घोड़िया के तबेले च जाके दोनों घोड़िया विचों दिलबाग गुलबाग नाम विचों किसी एक घोड़े ते सोने की काठी पा के घोड़ा सोने दीयां मोहरां नाल लद के लिया के भाई गोपाला जी के हवाले किया जाए। जब गुरु साहब हुक्म की प्रतिपालना हुई की गई घोड़ा लिया गया भाई गोपाला गुरु साहब के चरणों से ढह पिया। गरीब नमाज मैं अज पता लगा शुद्ध ते एक मन एक चित होकर बाणी पढ़न का एडा वड्डा फल। गुरु हरगोबिंद जी तो सिख नूं गुरता गुरगद्दी बख्श रहे ने दाता बना रहे ने। एक जपजी साहब का शुद्ध पाठ सुनाने जेड़े सज्जन कहते ने बाणी पढ़न की लोड़ नहीं
गुरदेव कहते ने आयो पढ़ सुन को बाणी बंदे तो कहें बाणी पढ़ की लड़ नहीं गुरु कहता पढ़ लो समा भी हो गया अगला समा अपन कटरी सब दस गए कद बद के पढ़िया जरा पढ़ सुन को बाणी आयो पढ़ सुन को बाणी सुखी बसो तुहाडी चढ़दी कला रहे असी देखते रहिए हुण समा आ गया नहीं दिंदा।